क्या आपको पता है कि एक ब्लू व्हेल मरते मरते 12,000 जीवों और 45 प्रजातियों को जीवन दान देती है। दरअसल जब एक ब्लू व्हेल का आखिरी समय आता है तो वो अपने झुंड से कई किलोमीटर दूर जाकर पूरी ताकत से अपनी जिंदगी की आखिरी डाइव लगाती है और डाइव लगाते ही वो समुद्र की असीम गहराइयों में समा जाती है और व्हेल की इस आखिरी डाइव को व्हेल फॉल कहा जाता है। पहले तो व्हेल की बॉडी को शार्क और समुद्र की अन्य मछलियां खाती हैं। इसके बाद जो थोड़ा बहुत मांस बच जाता है उसे छोटे मोटे वॉर्म्स खा लेते हैं, जिसके बाद आते हैं ज़ॉम्बी वॉर्म्स और सिम्बायोटिक बैक्टीरिया जो कि व्हेल की हड्डियों को गला देते हैं और जब ये हड्डियां गलती हैं तो पानी में उगने वाले पौधों के लिए खाद का काम करती हैं और इस तरह व्हेल अपना जीवन समाप्त करके कई जीवों को जिंदा रखती है।